ये बच्चा माचिस से भी छोटा है। इतना छोटा होने के कारण जब ये पैदा हुआ तो दाई माँ उसे देख तक नहीं पाए। पिता उसे जंगल में दफनाने के ले गया कि अचानक आदमी को बच्चे के रोने की आवाज सुनाई दी। आदमी ने तौलिया खोला और दंग रह गया। अंदर एक छोटे से छोटे इंसान का बच्चा था। वह आदमी इतना डरा हुआ गया कि उसे कुछ समझ नहीं आया कि वो क्या करे। लेकिन पत्नी इस बात को स्वीकार नहीं कर पाई। उसने अपने पति से उसे फेंकने को कहा। पति ने पत्नी को समझाया बच्चा छोटा हो सकता है, लेकिन वो उसका खून है। क्योंकि वे दोनों पहले से ही 50 वर्ष के हैं, उसका कोई बच्चा भी नहीं है। इसलिए पति ने उस छोटे से बच्चे को पालने का फैसला किया। उसने माचिस की डिब्बी से बच्चे के लिए बिस्तर बनाया। उसने बच्चे को ढकने के लिए मच्छरदानी बनाई। लेकिन सास को लगा कि बच्चा एक अपशकुन है। जब वो आदमी काम पर गया हुआ था, उसने चुपके से उसे जलती आग में डालने की कोशिश की। लेकिन तभी बच्चे की देवता वहां प्रकट हो गई।